खैरियत से होंगे। तो आपको पता है कि ये दुनिया तरह तरह के नमूनों से भरी पड़ी हुई है, तो आपके लिए हम फ़नी वीडियो लेकर आ चुके हैं। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। चादर ऊपर फेंकता है तो लड़की आ जाती है आगे। वीडियो देखकर आप चौंक जाएं। तो ये दोस्तों अपना दिल थाम कर बैठ जाएं, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप अपनी हंसी नहीं रोक सकेंगे। इस तरह की वीडियो आपको फ़नी हम दिखाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि हमें पता चल जाए कि हमारी वीडियो को आप पसंद करते हैं। तो चलते हैं फिर वीडियो की तरफ। अभी मजा आएगा ना। दोस्तों मिलें शेख साहब को जो कि बॉल थ्रो करते। देखो ये किस तरह बॉल थ्रो करते हैं। बंदे से जो कि कहता है सरदार जी आपके अंडे बहुत मज़ेदार हैं। सरदार जी मैंने सुना आपके अंडे बड़े मशहूर हैं। नहीं मेरे नहीं, मुर्गी के फेमस है। अच्छा मुर्गी के। कई लोगों को खामखा पंगे लेने का शौक होता है, तो बाद में इस तरह वो बोलते हैं। मतलब कि इस तरह की मिसाल आपके सामने है। पापा की परी ये लड़के की तारीफ बहुत कर रही होती है, पर ये लड़के को इसकी हरकतें ठीक नहीं लगती। कितनी प्यारी तुम्हारी नोज है, कितने प्यारे तुम्हारे होंठ हैं, कितनी प्यारी तुम्हारी गाल है। तुझे शर्म नहीं है। मिलें ये बंदे से जो कि दावा करता है 1 लाख का कि मेरी लस्सी नहीं गिरती। तो वीडियो को देखें। चलिए शुरू करते हैं। और इन भैया का दावा है कि इनकी लस्सी भाई गिर नहीं सकती। क्यों भैया? हमारी लस्सी गिरेगी नहीं, गारंटी है। गारंटी गिर है। गई तो लाख रुपया इनाम। तो चलो भैया पे ट्राई मारो। चलो ट्राई करो। और इनका दावा है भाई इनकी लस्सी। ये लोग गाड़ी पे जाते जाते इनका कहीं दुम्बा कढ़ाई खाने का प्रोग्राम बन जाता है, तो देखो किस तरह करते। दोस्तों आपने मिशन पास होने की वीडियो तो देखी होगी। आज हम आपको मिशन फेल होने की वीडियो दिखा रहे हैं। बंदा जो नंबर फेंक कर भागा है ना, अगर पकड़ा गया ना बहुत मारेंगे, ये सीधे ही फट्टे पे जाएगा। तो दोस्तों ये लड़की वीडियो बना रही है या डरा रही है, ये फैसला मैं आप पे छोड़ता हूँ। ये बंदे के पास ये छोटी सी टैंकी है। ये कहता है 200-300 बंदा हाथ धोकर चला जाता है, ये टैंकी नहीं ख़त्म होती है। तो इसके बाद पता नहीं कौन सा ट्रिक है, तो देखें वीडियो में। मैजिक टंकी बोलते हैं इसको। और देखने में छोटी है, खासियत इसकी ये है कि इसमें पानी नहीं कभी खत्म होता। कहाँ से आता है पानी? 2-3 हजार आदमी इसमें रोज हाथ धोते हैं। अभी वो कनेक्शन भी कोई नहीं है इसमें। तो पानी आता कहाँ से? पानी खत्म नहीं होता। कैसे? वो जब खत्म होने लगता है फिर इसको भरते। तो दोस्तों ये बंदा दुम्बे से बचने के लिए कौन सा ट्रिक लगाता है? वाह वाह। ये वीडियो देखो। इस तरह तब होता है जब आप अपने दोस्त के साथ काम कर रहे होते हैं। और सब छोड़ें, इस बच्चे का गाना आप सुने। बनाया अफिक बनाया सुन सुनिए हो।